Hello everyone, today I am going to tell you about Elisa 600 ventilators and how to start them and how they work. This is the machine and ये इसका इनहेलेशन पोर्ट है, ये एक्सहेलेशन पोर्ट है। यहाँ पे HME फ़िल्टर लगाया गया है क्योंकि इसमें कोई ह्यूमिडिफायर नहीं है, तो हीट एंड मॉइस्चर एक्सचेंजर फ़िल्टर इसमें लगाया गया है। इनका कंप्रेसर है जो मशीन को एयर देता है एक प्रेशर पे, और इस मशीन में यहाँ से भी हमारी एयर आती है। दो सोर्स हो जाते हैं एयर के, और ये जो ब्लैक वाली वायर है ये यहाँ से निकल के मशीन में आपकी कनेक्ट हो जाती है, और ये जो वाइट वाली तार है ये भी उसमें कनेक्ट हो जाती है। ये दोनों एयर की तार हैं, एक सेंट्रल लाइन से और एक कंप्रेसर से। ये आपका है, ये हमारा सर्किट है, और इसके साथ एक और इक्विपमेंट है, ये हमारी टेस्ट लंग है इस मशीन की टेस्टिंग के लिए। और ये पूरा सर्किट है, ये होते हैं हमारे जो मॉइस्चर होता है उसे एब्जॉर्ब करने के लिए। इससे जो मॉइस्चर आता है, पानी की कुछ भी बूंदें होती है तो इसमें एब्जॉर्ब हो जाती हैं। अब हम दिखाते हैं कि इसे ऑन कैसे करना है। सबसे पहले स्विच ऑन करना है, स्विच पीछे लगे हुए हैं, फिर बटन आपको ऑन करना है। उसके बाद ऐसा होगा, और मशीन के ऑन होने तक आपको उसके बाद यहाँ से एक कंप्रेसर ऑन करना है। कंप्रेसर ऑन होने के बाद ऐसी आवाज़ आती है, ये ऑन हो रहा है। सबसे पहले ऐसा इंटरफेस आ जाता है। आपको फिर मशीन को चेक करना है कि मशीन सही काम कर रही है या नहीं। तो इसे चेक कैसे करेंगे, इसमें लिखा जाता है कि ब्लॉक द वाई कनेक्टर। ये वाई कनेक्टर है, तो इसे हमें यहाँ से ब्लॉक करना है, या उंगली से कर सकते हैं, या फिर हम यहाँ पर लगा देते हैं, यहाँ से ब्लॉक हो जाएगा। ब्लॉक हो गया, उसके बाद हम यहाँ से कर सकते हैं स्टार्ट सिस्टम टेस्ट। तो कुछ ऐसा इंटरफेस दिखाता है आपको, इंश्योर दैट नो पेशेंट इज़ कनेक्टेड ड्यूरिंग द सिस्टम टेस्ट, सेटअप डिवाइस फॉर यूज। तो ये वाई कनेक्टर है, आपको ये पहले ब्लॉक करना है, उसके बाद सिस्टम टेस्ट स्टार्ट कर देना है। ये हमारा सिस्टम टेस्ट स्टार्ट हो गया है। क्या करना है? हाँ, ओपन वाई कनेक्टर ये, और ऐसा आपका इंटरफेस आता है सिस्टम टेस्ट ओके। उसके बाद आपके इतने सारे मोड्स आ जाते हैं, आप किसी भी मोड पे पेशेंट को सेट कर सकते हैं। यहाँ से हम वेंटिलेशन के मोड्स पे जाते हैं। इसमें वॉल्यूम कंट्रोल वेंटिलेशन, वॉल्यूम कंट्रोल सिंक्रोनाइज इंटरमिटेंट मैंडेटरी वेंटिलेशन, प्रेशर कंट्रोल वेंटिलेशन, प्रेशर सपोर्ट वेंटिलेशन, बाईपेप, डायनेमिक बाईपेप और CPR के मोड्स हैं। और उसके बाद अगर आप कंसल्टेंट के हिसाब से आप मोड हम सेट करते हैं, उसके बाद वैल्यू सब कंसल्टेंट सेट कर लेते हैं। और वेंटिलेशन स्टार्ट करने के लिए नॉर्मल सा स्टार्ट वेंटिलेशन, टेस्ट लंग बोलते हैं इसे, और टेस्ट लंग पर हम देखते हैं कि अच्छे से काम कर रहा है नहीं। इधर वेंटी पे ग्राफ्स आ जाते हैं, इन्हें हम सेट कर सकते हैं, और ये पेशेंट की वैल्यूज़ आ जाती हैं यहाँ पे। और वेंटिलेशन को स्टॉप करने के लिए हम वेंटिलेशन पे जाते हैं, यहाँ पे स्टॉप वेंटिलेशन, देन एंटर, ओके डन।